सर्दियों का समय है, अगर आपको जुकाम हो जाता है, नाक वगैरह बहती है, तो आपको घरेलू नुस्खा बताते हैं, कोई दवाई खाने की ज़रूरत नहीं। देखिए, 5-6 लौंगे लीजिए, एक अदरक का टुकड़ा लीजिए, इसको बारीकी से पीस लीजिए, किसी गिलास में करके पीस लीजिए। पीसने के बाद इसको जो है एक बर्तन में 5 गिलास पानी डालिए और ये लौंग और ये अदरक डाल दीजिए। जब 5 गिलास खौलते-खौलते जब 2 गिलास रह जाए, तब उसको ठंडा करके पीजिए। पीने के बाद आपको तुरंत तो नहीं, बट आराम मिल जाएगा। ये घरेलू नुस्खा है, मेरा खुद का आजमाया हुआ है और इससे बहुत ज़्यादा रिलीफ़ मिलता है।